Hello viewers, welcome to Arunachal Mirror, and you're watching the Weekend Talks with JT Thagam. So Weekend Talks is basically a half an hour talk show on Arunachal Mirror every Saturday where we discuss about various issues related to Arunachal Pradesh and its people. And today I have with me on panel filmmakers and artists from Arunachal. First on the list we have with us a filmmaker, Mr. Tai Gungte. Next we have an artist, Gyogi Tade. And again, we have an artist, Ms. Renu Ado. So I welcome all of you to Arunachal Mirror. Thank you. Okay. So today's discussion will be based on how we can support our local filmmakers and artists. So this topic is actually came in my mind after the week of Vocal for Local campaign. So to begin with, I will first ask you all to give a brief intro about your works that you have done so far. So first, I will go to Mr. Tai Gungte, sir. So I'm Tai Gungte, and I have been in this industry for past 2 years. I have done some movies, and that's all. Good afternoon, Thagam ji. Thank you so much for inviting me here on your show. I'm Gyogi Tade, and I have been in this industry from last couple of years. And I have done one movie that is SRQ, and I have done one our Nisi local music video album that is Dhoni Nagzinam, and some projects are coming on. Hello, a very good evening. Thank you so much, Arunachal Mirror, for inviting us. Mera naam Renu Ado hai. और मैंने जो कुछ फिल्में की है सबसे पहले तो है जो मेरा फर्स्ट फिल्म था जो कि ऐसा क्यों था. उसके बाद मैंने जीवन एक संघर्ष किया है. उसके बाद मैंने कुछ ऐड किया है जो ताई गुंटे सर के साथ हम लोगों ने गवर्नमेंट जो था कि सर क्या था I think it was related to some बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ yes we saw it. उसके बाद कुछ एल्बम किए है. ओके, सो नाउ आई वांट टू नो ऑल फ्रॉम यू, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स दैट यू फेस बीइंग अ फिल्म मेकर एंड एन आर्टिस्ट. आई विल स्टार्ट विद गुंगते सर. ओके, एवरी ऑक्यूपेशन और वोकेशन हैज देयर ओन सेट ऑफ प्रॉब्लम्स, एंड इट इज सेम विद अस एज अ फिल्म मेकर. So basically, in Arunachal, I think it is a completely different kind of ek occupation is. So usually there are some parents or jo bhi hai ghar mein, they will never encourage anyone to become a filmmaker in the state especially. And everyone wants their sons and daughters to become a government servant. So the problems we have here, I think we are all driven by passion only. So basically, my experience is that actually for making a movie, we don't find much problem, because when you are interested in something, yes, you forget about all the problems. But the main problem comes only after when the things are made, when the film is completed. So basically, everyone wants to watch movies in the theaters, yes, and we all know that. In Arunachal, we don't have much of it. Even in the capital, we have only 3. So, pure Arunachal mein, I think, mere knowledge mein to nahi hai. So, basically, when we talk of films and kumbhir ke, it is an industry. So, we make some product and we want to sell it, and the people are ready to buy. And the thing is, we don't have. That proper channel or अपने पास वो दुकान नहीं है बेचने के लिए. Okay. So film भी बनाओ, then बनाने के बाद खुद ही दुकान भी चलाओ. तो हमारा problem ये है कि we have film हमें खुद बनाना पड़ता है, then बाद में लोगों को दिखाने के लिए हम लोगों को खुद जाना पड़ता है. Okay. तो ये बहुत एक अजीब सा एक चल रहा है यार सिलसिला, but still we are coping with it. Let's see ki aage theek ho shayad. Yes. So what about Tade sir, what are your problems as an artist? Tai Gungte sir has rightly said that
जिन्होंने जो उसने बोला बिल्कुल सही बात बोला, हमारे यहाँ पे हम आर्टिस्ट को क्या है, हम फिल्म में काम करते हैं और फिल्म में काम करने के बाद हम चाहते हैं कि हमारे फिल्म को हमारे अपने लोग थिएटर में आकर देखे, पर जैसे ताईगुंते सर ने कहा हमारे यहाँ पे वो प्रॉब्लम जो है वही स्क्रीनिंग करने के लिए हमारे यहाँ पे वो सुविधा नहीं है, तो उस वजह से हम लोग आर्टिस्ट को काफी दिक्कतों का सामना है और इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिकली वो भी बहुत सारा हम लोगों को प्रॉब्लम से जूझना पड़ता है क्योंकि हमारे यहाँ पे ऐसा है मार्केट अभी बना नहीं है हमारे यहाँ फिल्म अरुणाचल में। जब मार्केट बनेंगे, जब जो प्रोड्यूसर है, जो प्रोडक्शन टीम है, जो वो मेहनत करते, जो पैसा वो फिल्म में डालते हैं, अगर उनको सही तरीके से उनको रेवेन्यू मिलेंगे तो तभी जाके वो आर्टिस्ट को सही वो क्या कहेंगे आप वो पैसा वगैरह जो भी है कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे। तो अभी जितने भी जो अरुणाचल में आर्टिस्ट काम कर रहे हैं मेरे ख्याल से वो लोग अपना एक हॉबी या फिर अपना इंटरेस्ट है उसी विषय में शायद लोग काम कर रहे हैं। मैं भी ऐसा ही काम कर रहा हूँ और हमारे यहाँ पे बहुत लोग कंपेयर करते हैं हमारे अरुणाचल के फिल्म इंडस्ट्री को और जो मेनलैंड के इंडस्ट्री है बॉलीवुड वगैरह इवन हॉलीवुड से भी हमारे फिल्म को कंपेयर करने लगते हैं। तो मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूंगा कि हमारे लोगों को समझना है, रियलिटी को एक्सेप्ट करना है क्योंकि आप जैसे जो सामान आप 1000 में खरीदेंगे वो सामान उनका यूजेस जो यूज करने में आपको मतलब वो आपको लॉन्ग लास्ट करेगा और उसके बाद अगर आप वही सामान आप 100 में खरीदेंगे तो वो आपका नंबर आपका लास्टिंग नहीं हो पाएगा। थैंक यू। सो व्हाट अबाउट रेनू? जैसे कि आई एग्री विद गुमते सर एंड तादिर जी जो कहा, बट जैसे कि आर्टिस्ट सिर्फ आर्टिस्ट ही नहीं है, हर किसी को कुछ ना कुछ वे में लाइक प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, चाहे बिंग आर्टिस्ट हमको एक आर्टिस्ट के तौर पे कुछ चीज हमको फेस करना पड़ता है और चाहे वो कोई जॉब करने वाला उसको अलग वे में फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो हम फेस किया है, लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, एक्टिंग करना हमको काफी अच्छा लगता है। जो ज्यादातर हम फेस किया काम तो हर कोई देता है, लाइक सिर्फ वही है कि आप वो मतलब आप में वो बात नहीं है कि लाइक आप एक एक्ट्रेस लाइक यू आर नॉट ब्यूटीफुल ऐसा ये कुछ आता है उससे उससे और मोटिवेट हो जाता है। तो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे हमारे स्पेशली हमारा अरुणाचल में यहाँ पे सबसे पहले तो लोकल मूवी को ज्यादातर नहीं देखते हैं, बट अभी जो चल रहा है तो काफी लोग पसंद कर रहे हैं, देखना भी स्टार्ट हो गया है कंपेयर टू लाइक अगर आप पहले से कंपेयर करेंगे। और अभी एक ही चीज है कि यहाँ पे थिएटर नहीं है लोकल फिल्म को दिखाने के लिए, तो एक दो ही है और डिस्ट्रिक्ट लेवल में तो बिल्कुल भी नहीं है। इफ कुछ इनिशिएट लेके कुछ थिएटर एक बार में तो 4-5 नहीं आएगा, बट यस ईयरली अगर देखा जाए तो एक एक अगर धीरे धीरे करके थिएटर आना शुरू होगा तो डेफिनेटली लोकल फिल्म के लिए आदमी का जो एक होता है मतलब देखने का वो एक्साइटमेंट भी आ जाएगा। ठीक है। और प्रॉब्लम हर जगह है। ओके, सो अकॉर्डिंग टू यू ऑल हाउ इज द स्कोप ऑफ लोकल फिल्म्स इन लॉन्ग रन अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंट सर्कमस्टेंसेस? क्या लगता है आने वाला दिन में फिल्म्स के लिए समय अच्छा होगा? स्कोप तो बहुत है क्योंकि जो फिल्म का ग्रोथ हुआ है पिछले 5-6 सालों में, पहले क्या था कि एक कड़वा सच आई थिंक मुझे यहाँ बोल देना चाहिए, क्योंकि हमारे फिल्म जो पहले से जो बनते आ रहे हैं पीपल हैव अपना एक ये कम्प्लीटली एक टाइप कास्ट करके रखा हुआ है कि लोकल फिल्म ऐसा होगा तो ऐसा ही होता है, हम क्यों देखने जाएं, बोरिंग है, क्वालिटीज नहीं है, मतलब हर चीज में मतलब हम लोग पीछे हैं। सो वो एक टाइप कास्ट था, बट पिछले 5-6 सालों में द थिंग्स आर चेंजिंग। तो इसमें क्या है कि अच्छे अच्छे फिल्म बनकर आए, लोगों ने पसंद किया, इनफैक्ट यहाँ पे बॉक्स ऑफिस तो है नहीं, तो पैसा इसने इतना कमाया तो वो तो है नहीं, बट वेन वी गो आउटसाइड इवन इन द कैपिटल
पूरा अरुणाचल मैंने टूर किया, तो करते हुए कहीं पे निकल गया, लोग पहचान जाते हैं, पूछते हैं कि मतलब कि हम लोग कहीं जाते हैं छोटा मोटा शूट के लिए, पीपल कम, दे आर बहुत और चीमा सर सिया पुंग ताते, एवरीवन दे आर आस्किंग अबाउट देम, तो दैट मींस वी आर रीचिंग आउट. द प्रॉब्लम इज दैट वी हैव द प्रोडक्ट्स पीपल लाइकिंग इट, और बस डिस्ट्रिक्ट स्पेशली वी आर नॉट एबल टू शो दैट, उनको हम अपना फिल्म नहीं दिखा पा रहे, तो ये वाइब बन गया, तो पीपल हैव स्टार्टेड लाइकिंग आवर लोकल फिल्म्स नाउ, एंड हम लोग बहुत खुश हैं कि जो अभी जो इस जनरेशन के फिल्म मेकर्स हैं, उन लोगों ने अपना एक ये बना लिया है कि नाउ यस वी कैन गो फॉर लोकल फिल्म्स, तो लोगों को ये धीरे धीरे विश्वास जो जग रहा है, और आगे चलकर और जो क्वालिटी मूवीज जो अभी आने लगे हैं, जो हमारे यंगस्टर्स लोग बनाने लगे हैं, तो ये एक बहुत अच्छा उम्मीद लेकर आता है, और अगर कुछ मैकेनिज्म हम लोग निकाल सको कि इसको और आगे बढ़ाने को, आई थिंक देयर इज सो मच स्कोप इन लोकल फिल्म्स, बिकॉज हम लोग के पास जो स्टोरीज है, द सब्जेक्ट मैटर दैट वी हैव, इतने सारे डाइवर्सिटी है, कल्चरल डिफरेंसेस है पूरे अरुणाचल में, सभी ट्राइब्स के अपना अपना कहानी है, उन लोगों का अपना अपना बिलीफ है, इतना कलर्स है कल्चर का, उनके ऊपर हम लोग अगर फिल्म बनाते जाएं तो सब्जेक्ट कभी एंड ही नहीं होगा, एंड ऑल दो सब्जेक्ट्स वो जो है कम्प्लीटली न्यू सब्जेक्ट है पूरा दुनिया के लिए, तो इसके ऊपर अगर हम लोग बनाते जाएं तो वाई नॉट, अगर खिसा पिटा ये लव स्टोरीज को हम लोग पिछले 50 साल से देख सकते हैं, बट वी हैव सो मच स्टोरी टू टेल, कैसे हम लोग का स्कोप नहीं होगा, तो मैं तो चाहता हूँ कि हमारे जो नई जो अभी फिल्म मेकर्स है दे स्टार्ट वर्किंग ऑन इट, और फ्यूचर बहुत ब्राइट है. So, what about Gyogi sir? What is your opinion? मेरे हिसाब से आई अरुणाचल के भविष्य को देखा जाए फिल्म इंडस्ट्री में काफी एक दो साल में बहुत सारे फिल्म मेकर भी निकाल कर आ रहे हैं, और बहुत अच्छा स्टोरी बहुत अच्छा कंसेप्ट को लेकर आ रहे हैं, बस चीज इसमें यह है कि हमारे लोगों को आगे आना होगा, मेरा मानना ये है, हमारे आगे हमारे जितने भी लोग जो दर्शक जो है उन लोगों को आगे आना होगा. आप हमारे लोगों देखिए, हमारे यहाँ फिल्म मेकर्स भी निकालते हैं, प्रोड्यूसर्स भी निकालते हैं एक दो, बट फिल्म मेकर भी काफी मेहनत के साथ फिल्म बनाने के बाद प्रोड्यूसर पैसा डालने के बावजूद भी जब उनको देखिए, इंसान हॉबी के तौर पे कितने कितने समय तक काम करेंगे, रियलिटी तो ये है ना, इन एंड ऑफ द डे एवरीवन यू नो रोटी कपड़ा मकान पे अटक जाते हैं, तो जिस काम से अगर आप अपना घर परिवार अपने पेट को आप नहीं पाल सक रहे हो, तो वो काम को आप कितने दिन तक उस काम को करेंगे, है कि नहीं, इंटरेस्ट लेवल उस चीजों को लेकर डाउन हो जाते हैं हमारे यहाँ पे, तो नो डाउट वी हैव सो मच टैलेंटेड पर्सनालिटीज, फिल्म मेकर बहुत सारे फिल्म बना रहे हैं, लेकिन हमारे लोगों को आगे आना होगा, लोगों को सपोर्ट करना होगा, हमारे फिल्म मेकर्स को, एक्टर्स को, सिवाय क्रिटिसाइज करने के अलावा ना, हमारे लोग देखते हैं, क्रिटिसाइज इज गुड, क्रिटिसाइज करेंगे तो हम कंपटीशन लेवल टफ होंगे. सो नाउ आई विल आस्क अ स्पेसिफिक क्वेश्चन टू द फिल्म मेकर, तो गुमके सर, हाउ हेल्पफुल इज द स्टेट गवर्नमेंट व्हाइल मेकिंग एनी फिल्म्स, डिड यू एवर अप्रोच गवर्नमेंट रिगार्डिंग इट? See, filmmaking is a different, very, very, very different kind of business. So, personally, what I think is that I should not ask the government to help me for making films. Okay. Because I have my story. I just want to tell it my way. So, what I feel is that, yes, it is very easy to make movies, especially in Arunachal. And, in this generation where things are becoming cheaper, the technology is becoming cheaper. So you can do a lot with cheap equipments too, but and there are so many OTT platforms also, you can go for that. So what I believe is that film banane ke liye sarkar se mujhe nahi lagta ki hame help mangni chahiye, lekin I can just request them ki this is a industry, ek acha industry hai, aur ek film industry jo hota hai pure desh mein, and it has proven
कि ये सबसे अच्छा बिजनेस में से एक है, अच्छा इंडस्ट्री जो लोगों को अपॉर्चुनिटीज देता है और ये अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह जो भी है उसका प्रॉब्लम बहुत हद तक सॉल्व करने के लिए बहुत बड़ा एक ये सोल्यूशन हो सकता है, बिकॉज वी हैव एक्टर्स, डांसर्स, सिंगर्स, सिनेमाटोग्राफर्स, मेकअप आर्टिस्ट, तो कम्प्लीटली इस इंडस्ट्री को ओवरलुक नहीं करे तो अच्छा है, क्योंकि मुझे अभी तक जितना लगा है कि मेरी माँ मेरा धर्म जो इट वॉज ए स्टेट स्पॉन्सर्ड फिल्म, सरकार ने बनाया था वो फिल्म, तो उसके बाद शायद मुझे पता ना हो, लेकिन मुझे नहीं लगा कि उसके बाद सरकार ने किसी फिल्म को बनाने के लिए इतना पैसा किसी को दिया हो, लेकिन सरकार से मेरी यही उम्मीद है कि देयर शुड बी ए यू नो ए क्लियर कट पॉलिसी ऑन फिल्म मेकिंग, एक क्लियर कट पॉलिसी हो जैसे दूसरे स्टेट्स में होता है, देयर आर फिल्म कॉर्पोरेशन बोर्ड्स इन मेनी स्टेट्स ऑफ द कंट्री, और सबसे नियरेस्ट वी कैन टेक एग्जांपल ऑफ असम, मणिपुर, सो वी ऑल नो कि मणिपुर फिल्म इंडस्ट्री तो बहुत अच्छा ग्रो कर गया बिकॉज ऑफ दैट सरकार का अच्छा पॉलिसी के कारण, एंड इतने सालों में हमारा अरुणाचल में ये पॉलिसी नहीं आ पाया अभी तक, और जैसा हम लोग ने पहले बोला प्रॉब्लम्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे, तो फिल्म बनाने के लिए सरकार पैसा मत दीजिए मानना है, बट यस अगर आपने ये जरिया बना दिया कि एक मैकेनिज्म बना दिया लाइक यू आर गिविंग सब्सिडी या फिर कुछ लोन्स वगैरह जो इंटरेस्टेड बिजनेसमैन है नॉट टू द फिल्म मेकर्स, कि वो कोई सिनेमा हॉल खोले डिस्ट्रिक्ट्स में, टाउन्स में जहाँ पे लोग पॉपुलेशन ज्यादा है, तो कोई वहाँ सिनेमा हॉल खोलना चाहे तो उनको वहाँ खोलने दें, और उसके बाद उनको खोलने में मदद करें, उनको लोन दे, सब्सिडी जो देना है दे, तब हम लोगों के लिए सिनेमा हॉल्स खुलेंगे, एंड देयर शुड बी ए क्लियर कट पॉलिसी कि जब लोकल फिल्म्स बनेंगे देयर शुड बी ए रिजर्व स्लॉट इन दोस थिएटर्स, कुछ डेट्स का वीक में दो दिन तीन दिन जो भी है, देन उसके बाद हमारे फिल्म्स को जब हम दिखाएं तो सरकार उसके ऊपर सब्सिडी देकर जो हॉल्स का जो खर्चा होता है स्पेशली वहां पे फिल्म मेकर्स को मदद कर सकते हैं, और मैं बिलीव करता हूँ कि जो आर्टिस्ट होते हैं जो फिल्म मेकर्स और क्रिएटिव पीपल और जितने क्रिएटिव पीपल है दे आर एक्चुअली गॉड गिफ्टेड पीपल, आपको एक वो हुनर दिया है, और मुझे मैं मानता हूँ कि उस हुनर से आप कमा सकते हैं, और अगर आपका टैलेंट आपके लिए पैसा नहीं कमाता है तो आप खुद का ऊपर ये विश्वास छोड़ दो कि आप टैलेंटेड हो, तो ये मेरा विश्वास रहता है, तो सरकार को भी अगर ये आवाज शायद उन तक अगर पहुंच रही है तो भरोसा आर्टिस्ट के ऊपर आप करें, हमारे ऊपर पैसा डालें, आपका पाई पाई जो हिसाब है आपको आर्टिस्ट वापस दे। ओके, नाउ आई एम मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, इज एक्टिंग और फिल्म मेकिंग द ओनली सोर्स ऑफ इनकम फॉर यू ऑल और यू डू अदर थिंग्स फॉर लिविंग? गुमते सर, बेसिकली दिस फिल्म मेकिंग जो है आई स्टार्टेड इट एज माई हॉबी बिकॉज आई लव फोटोग्राफी एंड स्टार्टिंग विद दैट आई स्टार्टेड डूइंग वीडियोज, तो वैसे ही ये आगे बढ़ता गया, तो बेसिकली फिल्म मेकिंग आई डोंट कॉल इट ए प्रोफेशन फॉर माई इन माई केस बिकॉज आई हैव अदर सोर्स ऑफ इनकम, आई डू many other things. Okay, so what about Tade? इस आपके सवाल का जवाब मैं इस तरीके से देना चाहूंगा, मैं अपने इस इंडस्ट्री में मैं आया हूँ, मैंने ये सोचा नहीं कि मैं इससे पैसा कमाऊंगा और पैसा कमाकर अपना जिंदगी में जीऊंगा, ऐसा सोचा नहीं था मैंने, ऐसे ही सब कोइंसिडेंटली मैं आया हूँ इस इंडस्ट्री में, और मुझे तो एक्टिंग का बिल्कुल वो भी आइडिया नहीं था, बट यू नो एक ऑफर मिला था तो सोचा कि जिंदगी में ऑफर मिला है तो कर लेते हैं, तो ऐसे ही मैंने स्टार्ट किया इस इंडस्ट्री में, और जैसे कि मैंने आपको पहले बोला इस जस्ट अभी जो माहौल है इस इंडस्ट्री में
मैं ये नहीं सोच सकता हूँ कि इस इंडस्ट्री से ही हम पैसा कमाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है. जीने के लिए कुछ ना कुछ मैं भी अपने तरीके से कर रहा हूँ और मेरा अपना बिजनेस है, तो साथ ही साथ जो जो काम मिलते हैं वो मैं कर रहा हूँ. बट फिल्म के जरिए तो बस उम्मीद करता हूँ हमारे इस दौर में अगर ये बदलाव नहीं आए तो भी आने वाले समय मैं यही उम्मीद करता हूँ आने वाले जो जितने एक्टर्स हैं वो शायद इस इंडस्ट्री में रहकर वो अपना जिंदगी बेहतर कर सकते हैं, मैं ये उम्मीद करता हूँ. इसके लिए हम सबको मिलकर, आप मीडिया वाले और हमारे सरकार और हमारे दर्शक, हम सबको मिलकर इस इंडस्ट्री को डेवलप करना होगा. सो व्हाट अबाउट रेनू? वेल तादम जी, अगर ऐसा देखा जाए तो अभी फिलहाल सोर्स इनकम अभी इस इंडस्ट्री में अभी बिल्कुल भी नहीं है. जैसे कि गुमते सर और दादी जी ने कहा है, वैसे मेरा भी अपना खुद का ओपिनियन है. यहाँ पे अभी मैं भी एक्टिंग में काफी इंटरेस्टेड हूँ, तो एक्टिंग को हॉबी इसको प्रोफेशन बनाएगा बोल के सोच के जा रहा था, बट यहाँ पे कुछ भी वो नहीं है, बट ये एक्टिंग तो चलते रहेगा. बिसाइड दिस अभी रिसेंटली कुछ जॉब में वो इनकम वहां से आए. Okay. और ये एक्टिंग को चलते रहेगा इफ वही है. ठीक है, सो बिफोर वी रैप अप आई विल टेकिंग अ मैसेज फ्रॉम ईच वन ऑफ यू. इज देयर एनी अपील दैट यू वांट टू मेक टू पीपल इन द गवर्नमेंट? गुंते सर से शुरू करते हैं. मेरे तरफ से आई थिंक एक ही अपील होगा लोगों से. Actually, I just want to extend my thank उनको, उन लोगों को मैं धन्यवाद कहना चाहूंगा कि जिन्होंने आज तक सपोर्ट किया. हम लोगों ने जो भी बनाया, निशा पिटा जो भी है, people have liked it. और जहाँ भी जाते हैं लोग थोड़ा appreciate करते हैं, वो अच्छा लगता है. और आगे जो भी काम आएगा, जो जितना जो भी आएगा, I just hope कि आप लोगों को वो काम पसंद आओ. और हमेशा लोग कहते हैं कि लोग सपोर्टिव है कि नहीं. आई ऑलवेज डू बिलीव कि पीपल इन अरुणाचल दे आर वेरी वेरी सपोर्टिव, बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं स्पेशली हम आर्टिस्ट को. बस हम फिल्म मेकर्स जो है, वी ऑल्सो मस्ट एक्सेप्ट कि हम लोगों ने कुछ हद तक उन लोगों को निराश किया है. तो हम हमेशा कोशिश करते रहेंगे कि आप लोगों को और निराश ना करो, और जो आगे का प्रोजेक्ट हो आप लोगों को उसमें खूब अच्छे से एंटरटेन करो. और सरकार से तो मैं यही कहूंगा कि जल्दी ही एक फिल्म पॉलिसी स्टेट के लिए लेकर आए, ताकि जितने सारे जो टैलेंटेड लोग हैं, थोड़ा सा लंबा होने से भी एक दो बात मैं बोलना चाहूंगा. वो ये है कि स्कूल में दो चीजें होती है, को करिकुलर एक्टिविटीज और एकेडमिक्स. एकेडमिक्स में जो लोग अच्छे होते हैं वो लोग ऑफिसर्स बन जाते हैं. स्पोर्ट्समैन लोग, को करिकुलर एक्टिविटीज में दो है, स्पोर्ट्समैन, दूसरा है आर्टिस्ट. स्पोर्ट्समैन के लिए सरकार ने बहुत सारी चीजें की हैं, उनके लिए एकेडमीज है. ये बात बाहर जब आप खेलने जाते हैं उनको सपोर्ट करते हैं, जब वापस आते हैं आपको उसको कैश प्राइज भी देते हैं. उसके बाद जॉब में भी उनका रिजर्वेशन है. लेकिन उसी को करिकुलर एक्टिविटीज में जो आर्टिस्ट है, सिंगर्स है, डांसर्स है, उन लोगों के लिए आई थिंक कुछ नहीं. ये बात शायद आप लोग एक्सेप्ट करोगे. तो मैं चाहता हूं कि जो फिल्म इंडस्ट्री है, यही है एक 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 ही जरिया है जहां पे जितने जो हमारे टैलेंटेड लोग हैं, एक्टर्स जो है, सिंगर्स, डांसर्स, जितने भी है, उनको फिल्म इंडस्ट्री में ही एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे वो आगे जा सकते हैं, अपना प्रोफेशन बना सकते हैं. तो इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने में सरकार थोड़ा सा कुछ ढंग का पॉलिसी लेकर आए और सपोर्ट करें, ताकि जो टैलेंटेड लोग हैं, जो पढ़ नहीं पाए ढंग से लेकिन उनका इंटरेस्ट कुछ अलग चीज में है और वो बहुत ही अच्छा चीज है, बस उसमें थोड़ा सा बढ़ावा मिल जाएगा और उनका अपना फ्यूचर सवर जाएगा, घर चल जाएगा. ठीक, योगी जी बोलिए. थैंक यू सो मच तगम जी, आपने हमें आपके इस शो में
जुड़ा, और आपके इस माध्यम से हम हमारे जितने भी जो दर्शक है हम उनसे यही कहना चाहेंगे कि जिस प्रकार से आप अभी तक हमारे आर्टिस्ट लोगों को प्यार करते आए हैं, ऐसा ही सहयोग करें और ऐसा ही सपोर्ट कीजिए और प्यार कीजिए और दुआ में हम सबको हमेशा याद कीजिए। और हम कोशिश करेंगे जब भी हमें कोई काम मिलेंगे तो उसमें हम आपके दिल को जीतने के लिए हम जरूर कोशिश करेंगे। और सच में मैं से बोलना चाहूंगा लोगों को, सच में आगे होगा इस इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए, और इस इंडस्ट्री में कोई और नहीं है, आपका अपना लोग है आप, समय के साथ थिंग्स विल बी चेंज। सो इसीलिए हम लोग कोशिश जो हम लोग कर रहे हैं जो आज, उसे आप सपोर्ट कीजिए, निराश इनकरेज कीजिए, डिस्करेज मत कीजिए। आपका अपना लोग कोशिश कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए, कोई तो शुरू करना होगा इस इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने में, है कि नहीं। और सरकार से मैं यही कहना चाहूंगा इस आपके माध्यम से, सरकार जो पॉलिसी जो बनाते हैं जब आप बजट में, तो हमारे आर्टिस्ट लोगों के लिए भी, फिल्म मेकर फिल्म मेकिंग के लिए भी, आप इस इंडस्ट्री के लिए भी आप जरूर एक अपना पॉलिसी आप बनाइए। आप मैं उम्मीद करता हूँ हमारे जो चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू जी बहुत डायनामिक लीडर है, और मैं उम्मीद करता हूँ इसी साल या फिर अगले साल में जरूर हमारे फिल्म लोगों के लिए जरूर कोई ना कोई पॉलिसी आएंगे। क्योंकि देखिए हमारे यहाँ पे बहुत सारे सरकार लोग हमेशा ये बोलते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट काफी, हमारे लोग भी बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट काफी सारा है। इस फिल्म के चलते आप जानते ही हो तगम जी, अब एक फिल्म को बनने में लगभग 100 से 150-200 लोग बाहर पे तो काफी सारा होता है, पर हमारे यहाँ पे 200 से या 150 से नीचे बिल्कुल नहीं होता है। तो सोचिए उसमें बहुत सारा डिफरेंट प्रोफेशनलिज्म होता है वहाँ पे, आपका मेकअप आर्टिस्ट होता है, तो इन लोगों को कहाँ मिलता है, इन लोगों को अपने जिंदगी में देखिए हर कोई नौकरी जॉब सरकार नहीं दे पाएंगे। तो अगर आप सबको जॉब नहीं दे पाएंगे तो एटलीस्ट वो जरिया आप स्कोप खोल के स्कोप आप दीजिए हमारे लोगों को। तो बाहर पे तो आप देखेंगे जैसे गुंगते सर ने जो पहले बोला, जो सरकार बहुत सहयोग करते हैं, सपोर्ट करते हैं, ऐसा नहीं कि हमारा सरकार भी सपोर्ट नहीं कर रहे। मैं उम्मीद करता हूँ जरूर सरकार भी काम विचार कर रहे होंगे, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ जरूर कुछ नया पॉलिसी लेकर आएंगे हमारे फिल्म लोगों के लिए, और या हमारे दर्शक भी अपना प्यार बरकरार रखेंगे हम आर्टिस्ट लोगों के लिए। थैंक यू। तो रेनी जी बोलिए, any appeal you want to make to public and the government? Okay, so सबसे पहले तो मैं हमारे जो अरुणाचल के पब्लिक है, जो वासिया है, उन्हें यही कहना चाहूंगी, थैंक यू सो मच, आप लोगों ने इतना प्यार इतना सपोर्ट हम आर्टिस्ट को फिल्म मेकर्स को दिया। ये नहीं बोलूंगी कि नहीं दिया, इसलिए अभी तक आप अगर तो A2 फिल्म 0 किलोमीटर 1 मिलियन व्यूवर्स है, देखा है, इसीलिए आगे बढ़ रहा है। तो इसी तरह और धीरे धीरे आगे बढ़ने के लिए आप लोगों का प्यार आप लोगों का सपोर्ट दीजिए, क्योंकि आप है तो हम आर्टिस्ट है, फिल्म मेकर्स है। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे डेफिनेटली 6-7 years बाद डेफिनेटली ये फिल्म इंडस्ट्री आगे और ग्रो करेगा और इसका ग्रोथ बहुत हाई हो जाएगा। तो आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए, और गवर्नमेंट से ये कहना चाहूंगी कि गवर्नमेंट हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री पेमा खांडू जी सर, आप प्लीज हमारे अरुणाचल के फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर थोड़ा ध्यान दे और देखिए कि यहाँ के बच्चे यहाँ के जो फिल्म मेकर्स है क्या कर रहे हैं, और हमें सपोर्ट कीजिए, यही है मेरी गुजारिश। So this way the local filmmaker and local artist from our state, I hope whoever is watching this discussion might have got the message that we want to convey through this video conference. So keep watching the Weekend Talks on Arunachal Mirror every Saturday. Thank you.